अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये है जौ का और साबूदाने का दलिया, इसको तलबीना भी कहते हैं। इसमें हमने 2 गिलास पानी ऐड किया है। दोस्तों आज मुझे हो गया है बुखार, जिसकी वजह से मैंने फैसला किया है कि मैं आज तलबीना बनाकर खाऊंगी, क्योंकि रोटी तो मैं बुखार में यहाँ पर मैंने तलबीना बनाने के लिए खजूरें, मुनक्का और मेवे, यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स हैं, कद्दू के बीज हैं और ये सूरजमुखी के बीज हैं। ये तलबीना बनाने के लिए बहुत ही ताकतवर नुस्खा है। अब इसमें मैंने दूध ऐड किया है और इसको पकाने के लिए हल्की आंच पर मैं तकरीबन 15-20 मिनट तक पकाऊंगी। उसके बाद इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करूँगी। ये देखिए गाइस, मैंने अपना तलबीना तैयार कर लिया है और इसे बोल में भी ट्रांसफर कर दिया है। और इसके ऊपर जो लेयर देख रहे हैं आप, ये मैंने इसके ऊपर क्रीम डाली है। आप किसी भी तरह की मलाई भी डाल सकते हैं, घर में होममेड मलाई होती है आपके पास, वो भी डाल सकते हैं। यम्मी सा तलबीना बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं इसे ट्राई करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही मज़े का तलबीना बनकर तैयार हुआ है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा।